रिटायर अभी स्कैम हो गया। जिसके लिए गए थे वो नहीं आया, दूसरा पार्सल आ गया, छोटा पार्सल आया, अब बड़ा पार्सल लेने जा रहे हैं। सेकेंड टाइम फिर से कॉल। पहले फेस वॉश आ गया, हमने 5000 सॉरी नहीं बताना चाहते, स्कीम नहीं बताना चाहते। दूसरा पार्सल तो वही दिख गया, वो टेम्पो में आया है। लग रहा है फ्लिपकार्ट वालों ने पैसे नहीं दिए इसको। यही है टेम्पो, टेम्पो में आता है भैया। जो उनसे महंगा वही दे दे भैया। किसने मंगवाया? ना ना हमारा तो यही वाला है। यही है क्या? हाँ हेलो जी, बताइए कहाँ से बात कर रहे हैं? ये बड़ी जल्दी आ गए भैया, बगल में बैठे थे। चल कंधे पे फोन गिरा दिया। कियारा आडवाणी बाहर निकल गई। अवंटे बार 1550। चल ओपन कर। बड़ा ही शाइनी शाइनी। गौर से देख, देखने पे इधर स्क्रीन दिख रही है। ब्लूटूथ ही है। ओ भाई ये क्या बढ़िया शाइन दे रहा है। इसकी पन्नी हटानी होगी। नहीं ओपन इस क्या करेगा? हाँ कुछ करेगा तो नहीं, लगे रहने दूंगा। साफ सुथरा पड़ा रहेगा। हाँ मैं देख रहा हूँ। आ गया अवंते बार 1550। असली है, असली है, असली है। कनेक्टेड। बेस बीटी आ गया। बड़ी जल्दी कनेक्ट हो गया।
रख दे। पता है इधर वो दिखेगा शायद। ई का चीज रे स्पीकर ही है, स्पीकर साउंड बार। इसमें पूरा ये आवाज आती है। ये आइल है ये दोनों। हाँ ये डंडा है और थी गिल्ली डंडा खेलोगे? ये इस रिकॉर्डिंग में तूने यूट्यूब पे डाला ना, तेरा थोड़ा ये देख इधर वो दिख रहा है।